आज हमारे पास में ड्राइवर यूनिट है, ये ख़राब हो गया है, इसके अंदर पानी घुस गया था, इसी कारण से मेरे पास में रिपेयर में आया है। इसकी कंडीशन ऐसी है, इसकी जगह मैं नया आहूजा का डायाफ्राम लाया है, वो यहाँ पे लगा दूँगा। एक बार उसको निकाल के साफ़ करके वापस ये नया वाला लगा देना है। लेकिन ध्यान रहे, कनेक्शन लगाते वक्त ये कनेक्शन बॉडी को टच नहीं हुए, नहीं तो आपकी बॉडी शॉर्ट बताएगी। इस बात का ध्यान ज़रूर रखें। साथ में सही से फिटिंग करके चेक कर लेना बॉडी टच तो नहीं है। फिर आराम से आपको जैसे खोला वैसे ही फिट कर लेना है, आपका सेट कंप्लीट हो जाएगा।